ये है मेरा आरसी कार का छोटा सा कलेक्शन। इन कारों से मैंने बचपन में बहुत ज्यादा खेला है, इसीलिए इनमें से कुछ कारें खराब हो गई हैं। तो चलो आज इनको रिपेयर करते हैं और इनके मजे लूटते हैं। पहली वाली कार को खोला तो पता चला इसके बैटरी कनेक्टर पर जंग लग चुका है, जिसकी वजह से करंट फ्लो नहीं करता और हमारी गाड़ी चलती नहीं है। मैंने फटाफट से इसको रिप्लेस कर दिया और ये गाड़ी तो बिल्कुल मस्त हो गई है। तो चलो अब इस बड़ी वाली आरसी कार का ऑपरेशन करते हैं। इसकी बॉडी का ऑपरेशन किया तो मालूम हुआ कि इसके ब्रेन से एक नर्व अलग हो चुकी है। तो मैंने फटाफट से उसकी नर्व वापस कनेक्ट कर दी और इसी वजह से ये गाड़ी बहुत खुश हो गई है और बहुत ही स्पीड से भाग रही है। मैंने इस गाड़ी के साथ थोड़ी सी ऑफ रोडिंग भी की, इसके काफी सारे एक्सीडेंट भी करवाए और इसकी ड्रिफ्टिंग भी की और इस गाड़ी को मैंने क्रैश भी करवाया और इसको चलाने में मुझे बहुत ही ज्यादा मजा आया। चलो अब जल्दी से ये लाइक का बटन है ना, इसको ठोक दो और सब्सक्राइब भी कर देना।